अस्सलामुअलैकुम। इस वीडियो के अंदर दो चीज़ां दोस्तों के नाल शेयर करांगा, गौर दे नाल देखो और सुनो। जिस टाइम इन्नी पिस्टन के अंदर प्ले हुंदी है ना, तो उन्होंने रिंग पवा के ना खाली रिंग पाने पैसे ज़ाया करने वाली गल है। ठीक है, इन्नी ज़्यादा प्ले आ जाए उहदे च रिंग ना पवाओ, पैसे ज़ाया हो जाते हैं। बेहतर है भी तुसीं ना या संभली चेंज कर लो गड्डी दी, नहीं तो पूरा इंजन करवाओ। ठीक है, फिर ठीक होएगा। यह देख लो इस गड्डी का ना पिस्टन टुट चुका है। वजह की बनी है, थोड़े दिन होए ने गड्डी नूं रिंग पे ने। जिस टाइम इन्ना ज़्यादा बोर लूज हो जाएगा ना, उस टाइम कुछ ना कुछ होना ही है। यह देखो समान कितना गंदा है, फिटिंग के टाइम भी दिखाने फिर।